हाय दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल इंजीनियर अर्बन टेक में आप लोगों का स्वागत है। आज का यह वीडियो बहुत ही उपयोगी होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, यदि आपके घर पर कैमरे लगे हैं तो आपके DVR या NVR से किसी प्रकार की बीप की आवाज आ रही है जिसको आप आसानी पूर्वक किस प्रकार से बंद कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि यह बीप की आवाज आना मतलब आपके DVR या NVR में स्टोरेज डिवाइस से रिलेटेड कोई इशू है, परंतु फिर भी आप इसको बहुत ही आसानी पूर्वक अपने DVR NVR से बीप की आवाज को बंद कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि मैं आपको अपने कैमरे की स्क्रीन पर लेके आ गया हूं। तो सबसे पहले आपको यहां पर मेन मेन्यू में जाना है। मेन मेन्यू में आपका जो भी पासवर्ड है आपको यहां पर अपना पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको आगे की प्रोसेस में बताता हूं। देखिए मैंने यहां पर अपना पासवर्ड डाल दिया, एंटर कर दिया, उसके बाद ओपन हो गया है। इसके बाद आपको ऊपर की साइड दिखाई दे रहा होगा इवेंट, तो इवेंट पर क्लिक करना है। इवेंट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है वीडियो डिटेक्ट, तो आपको वीडियो डिटेक्ट पर क्लिक करना है। वीडियो डिटेक्ट पर क्लिक करने के बाद आपको उसके नीचे दिखाई दे रहा है एबनॉर्मली, तो आपको एबनॉर्मली पर क्लिक कर देना है। एबनॉर्मली पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की साइड दिखाई दे रहा है डिस्क और नेटवर्क, तो आपको डिस्क पर क्लिक करके आपको यहाँ पर नो डिस्क सेलेक्ट कर लेना है। नो डिस्क सेलेक्ट करने के बाद आपको वर्जर को टिक हटा के इसको अप्लाई कर देना है। फिर इसके बाद आपको इसी प्रकार डिस्क एरर को इसको अनटिक करके इसको अप्लाई कर देना है। इसी प्रकार आपको लो स्पेस पे अनटिक करके इसको अप्लाई कर दें। अप्लाई करने के बाद आपकी जो बीप की आवाज़ आ रही तो वो बंद हो जाएगी पूर्णतः। यदि नहीं हुई तो एक बार सिस्टम को बंद करके चालू कर दें, जिससे आपका सिस्टम रीस्टार्ट हो जाएगा। यदि आपको समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट करके बताएं आपको कहाँ पर समझ में नहीं आया, तो मैं दोबारा से दूसरा वीडियो बना के दूँगा।